हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज अपन अपने सुजुकी शोगन में अपना एग्जॉस्ट जो है चेंज करने वाले हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सा एग्जॉस्ट हम डालने वाले हैं। तो देखिए, हम आए अपने स्टॉक वाले एग्जॉस्ट पे, यहाँ से आपको दिख रहा है। तो ये है हमारा चेम्बर। वे चेम्बर को हम निकालने वाले हैं। फिर चेम्बर निकालने के बाद हम आपको स्टॉक वाले का साउंड भी सुनाएंगे। ओके। तो हमें सबसे पहले जो यहाँ पे एक नट रहता है उसको लूज़ करना पड़ेगा, और अपने जो पिस्टन में है, हेड में जो दो नट रहते हैं उसको निकालने से अपना चेम्बर जो है निकल जाएगा। तो मैं चेम्बर पहले निकालता हूँ, फिर आपको मैं स्टॉक्स अपना एग्जॉस्ट लगाता हूँ, फिर आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। ओके। इससे पहले आप एक बार चेम्बर का साउंड सुन लीजिए। तो गाइस, आपने अभी चेम्बर का जो है साउंड सुन लिया होगा, तो बहुत ही लाउड है। अब हम आएंगे स्टॉक पे, तो मैं स्टॉक को बिठाता हूँ, फिर आपको उसका भी साउंड सुनाता हूँ। ओके। तो ये है हमारा इंस्टाग्राम आईडी, ज़रूर जाके इसे फॉलो कीजिए। वहाँ पे मज़ेदार फ़ोटो आपको देखने मिलेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कि किस तरह से मैंने इसे चेम्बर खोल के फिर अपना स्टॉक बिठा दिया। टाइम तो बहुत लगा, मगर आपको फास्ट में दिखाया, तो जल्दी देख लेना आप। तो देखना किस तरह से अभी मौसम चल रहा है, देखिए। तो गाइस, फिटिंग तो हो चुकी है, मगर आप देखें अभी जिस तरह से बारिश हो रही है, आज बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है और बहुत अच्छा क्लाइमेट हो चुका है। मगर अभी आपको मैं यहाँ पे अपना साउंड सुनाऊँगा शोगन का। इसके अंदर का आपको मफलर भी अगली वीडियो में दिखाऊंगा कि शोगन का मफलर और सुजुकी समुराई का हो या RX-100 का मफलर हम डालेंगे। तीनों मफलर का साउंड अपनी पहली वीडियो में देख लिया है, मगर फिर से एक बार आप शोगन के इंजन में देखोगे। शोगन के इंजन में पहली बार होगा, समुराई के इंजन, मैक्स 100 के इंजन में तो आपने देख लिया है, मगर इस इंजन में पहली बार होगा। तो उसकी वीडियो भी आने वाली है। और जो अपना डिस्क सेटअप जो मैं नहीं दिखा रहा आपको, कि उसको अभी थोड़ा काम बाकी है, वो भी हो जाएगा। तो उसकी पूरी सीरीज़ आने वाली कि किस तरह से हमने डिस्क सेटअप को बाई किया और किस तरह से उसे फिटिंग किया और क्या क्या हमको कितना कॉस्ट आया। मगर उससे पहले आप अपना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए किस तरह से हाथ काले हो गए हैं। मगर अभी आप साउंड सुनिए। चलिए मैं अब बाइक को स्टार्ट करता हूँ।
तो फ्रेंड्स फाइनली आपने साउंड भी सुन लिया होगा इसका। और जो है आपको मैं इसके अंदर बता रहा हूँ कि इसके अंदर है शोगन का मफलर है। वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा कि आपको शोगन का मफलर किस तरह से डालना चाहिए। तो यही था इस वीडियो में, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय, स्टे ट्यून, पीस।